अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर वफरियात से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात कर रहा हूँ मेरे दोस्त। आज मेरे आपको डेरा गादी खां के हफ्ते वाले दिन की मंडी का विज़िट करा रहा हूँ। आपको काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट है, यूसुफ भाई आप वीडियो के सामने नहीं आ रहे, वीडियो के सामने और मंडी का भी विज़िट कराएं हमें। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं वीडियो में मौजूद हूँ, सामने आपके सामने हूँ। और पहले मैं जितनी भी वीडियो बना चुका हूँ, मैं किसी वीडियो में मैं नहीं आ चुका। आज मैं पहली वीडियो है जो मेरी, मैं आपको सामने लाइव नज़र आ रहा हूँ। मैं आपको मंडी की भी पहली वीडियो दिखा रहा हूँ। पहले मैं जितनी भी वीडियो डाल चुका हूँ, मेरी कोई मंडी की वीडियो नहीं है। और काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट में आज मैं अपने दोस्तों की रिक्वेस्ट पूरी कर रहा हूँ। तरह तरह के मैं आपको जानवर दिखाऊँगा और इंशाल्लाह बहुत ही कम प्राइस वाले दिखाऊँगा। जो मेरा दोस्त दिलचस्पी रखता है और इस चीज़ के वो मंडी का विज़िट करे, आए हमारे गोट फार्म का विज़िट करे। इंशाल्लाह तरह तरह के आपको जानवर मिलेंगे, मुख्तलिफ़ जानवर मिलेंगे, हर कीमत के हर तरह के आपको जानवर मिलेंगे। मेरी वीडियो पूरी देखना, इंशाल्लाह वीडियो में बहुत मज़ा आएगा। तरह तरह के मैं आपको जानवर, हर किस्म के जानवर दिखाऊंगा। बड़े बकरे दिखाऊंगा, छोटे बकरे, पट्ठे, बड़ी बकरियां, मुंदरे, छतरे, और कोशिश करूंगा अच्छे मैं आपको जानवर दिखाऊंगा। बहुत ही पसंद आएंगे मेरे जानवर। और रेट के हवाले से भी बात करेंगे, रेट भी इनसे पूछेंगे और रेट भी हम आपको बता देंगे। अगर आप मंडी का विज़िट करना चाहते हैं डेरा गादी खां का, डेरा गादी खां की जो मंडी है 2 दिन लगते हैं। एक लगते हैं हफ्ते वाले दिन लगती है, दूसरी लगती है बुध वाले दिन लगती है। ये डेरा गादी खां की 2 दिन मंडी होते हैं। बाकी डेरा गादी खां से हट के होती हैं सिर्फ डेरा गादी खां की ये 2 मंडी, इससे अलावा डेरा गादी खां की कोई मंडी नहीं होती। ठीक है मेरे दोस्त, मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ। बैक कैमरे से आप देखना, अगर जो आपको इसमें जानवर पसंद हैं वो हमको बताना। नंबर मेरे ऊपर मौजूद होते हैं स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल और व्हाट्सएप कर देते हैं। इंशाल्लाह मैं आपको अच्छे जानवर आपको मुनासिब प्राइस में दूँगा। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे के प्रेस करें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। मैं आपको ना बैक कैमरे से ये बकरे दिखा रहा हूँ, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हैं। और इससे हुनर से बात करते हैं, ये इनका क्या मांगता है। और टोटल बकरे जो आ रहे हैं 6 बकरे आ रहे हैं इसमें ना माशाल्लाह। 2 इसमें सिंगों वाले हैं, बाकी गोने बकरे मुंह से खीरे हैं। और इनकी उम्र जो है ना और 7 to 8 महीने इनकी एज है। ठीक है मेरे, इसके हुनर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई इनका क्या मांग रहे हो? भाई इनका 28 कोई कमी पेशी? 26 के फ़र्क। 26 कह रहा है, फिर भी कमी पेशी हो जाएगी मेरे दोस्त। और देखें खूबसूरत इंतहाई अच्छे बकरे हैं। अगर आप इस चीज़ की दिलचस्पी रखते हैं आप रब्ता करें। मैं आपको और फीमेल और बकरे मैं आपको और भी दिखाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त, ये भी जोड़ा खड़ा हो, ये भी फीमेल है और खूबसूरत इंतहाई। जो प्योर राजमपुरी चीज़ होती है मेरे दोस्त यही होती है, जो ओरिजिनल चीज़ होती है यही होती है। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या मांग रहे हो इनका? 36 मांग रहा है मेरे दोस्त। और देखें माशाल्लाह खूबसूरत और अच्छी है और ये बहुत ही ज़बरदस्त और मुंह से भी खीरी है। इनकी भी कमी पेशी हो जाएगी। पीछे भी देखें माशाल्लाह अच्छी चीज़ है। देख रहे हैं मेरे दोस्त, इनकी उम्र भी है जो है ना मेरे दोस्त 8 महीने इनकी एज है। खूबसूरत है, नकोड़ा फेस आपके सामने है, बिल्कुल अच्छी चीज़ है, तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। और ये भी खड़े हैं माशाल्लाह, हर तरह की क्वालिटी यहाँ पे आपको मौजूद है, मिलेगी। बिस्मिल्लाह गोट फार्म की तरफ से आप आएँ, मंडी का विज़िट कराएंगे हम आपको। आप भी मंडी का विज़िट करना चाहते हैं, डेरा गादी खां की मंडी हफ्ते वाले दिन और बुध वाले दिन मंडी होती है डेरा गादी खां। ये भी खड़े हैं माशाल्लाह और अच्छी चीज़ें यहाँ पर डेरा गादी खां की मंडी से आपको मिलेंगे तरह के। और ये भी बकरे खड़े हुए हैं, मादी फीमेल हैं माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हैं। देखिए मेरे दोस्तों, और मैं ना आपको 10 बकरे की लाट मैं आपको दिखा रहा हूँ। और इनकी उम्र जो है ना 9 महीने और 8-9 महीने इनकी एज है माशाल्लाह। मुंह से तमाम के तमाम बकरे खीरे हैं, राजमपुरी भी हैं, इसमें अबलक वाले भी हैं गोने, सब बकरे गोने और हैं भी माशाल्लाह। डब्बा लड्डी में हर बकरा इसे एक भर के इससे हुनर से बात करते हैं। ये क्या कहते हैं इनका रेट, इससे पूछे। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है भाई, क्या मांग रहे हो इनका? जी 43 मांग रहा है मेरे दोस्त। और ये बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छे बकरे हैं, इनकी कमी पेशी हो जाएगी। ये आपको मिलेंगे 37-36 तक मिल जाएंगे आपको। अगर ये पूरी लाट आप उठाना चाहते हैं ना फिर 37 तक ये मिल जाएंगे। और अच्छे खूबसूरत हैं और हर तरह के मैं आपको जानवर दिखाऊंगा इंशाल्लाह। जो दिखाऊंगा मुनासिब अच्छे रेट पे आपको दिखाऊंगा। और मुंदरे भी दिखाता हूँ, बड़ी बकरियाँ भी दिखाता हूँ
खूबसूरत जानवर आपको दिखाऊंगा। जी मेरे दोस्त, ये मैं आपको ना मुंदरे दिखा रहा हूँ और माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है, अच्छी क्वालिटी वाला माशाल्लाह। और टोटल ना कि एक जो खड़े ना 11 खड़े हैं, इससे हुनर से बात करते हैं, ये क्या कहते हैं, इनका रेट के हवाले से बात करते हैं। मुंह से ना तमाम के तमाम खीरे हैं माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त हैं। अगर आप इस चीज़ की दिलचस्पी रखते हैं, 2022 की कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं और रब्ता करें, आए हमारे साथ और इंशाल्लाह मिलें, हमें खिदमत करने का मौका दें और अच्छी चीज़ मिलेगी। और देखें तमाम, और आपको मुंदरे और बकरे बकरियाँ तमाम क्वालिटी के आपको जानवर यहाँ से मिलेंगे, मुनासिब बेस मिलेंगे आपको। अस्सलाम वालेकुम भाई। भाई क्या रेट इनका मांग रहे हैं जी? 27,000। कोई कमी पेशी? कहता है 27 मांग रहा है, वो कहता है कमी पेशी भी मैं कर लूँगा। मेरे दोस्त, अगर आप इस चीज़ की दिलचस्पी रखते हैं, मुनासिब मिल जाएंगे और तशरीफ़ ले आएँ, इंशाल्लाह बहुत मुनासिब आपको मिलेंगे। इनका जो रेट है आपको मिल जाएंगे और 18-19 तक ये मिल जाएंगे। देखिए माशाल्लाह अच्छी चीज़ है। और मैं आपको और भी जानवर आपको दिखाता हूँ। देखिए मेरे दोस्त, और ये भी खड़े हुए हैं, लाटें के लाटें खड़ी हुई हैं। और अगर आप 2-4 जितने भी लेना चाहते हैं, सिर्फ आएँ डेरा गादी खां की मंडी का विज़िट करें और चेक करें रेट। इधर हमारे फार्म के भी रेट चेक करने हैं आपने, हमारी मंडी का भी रेट चेक करना है। इंशाल्लाह आपको इंतहाई मुनासिब और अच्छे रेट पे आपको मिलेंगे।